हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त सेवक सिंह और आप देख रहे हो मिस्टर सेवक मैकेनिकल चैनल। आज की दोस्तों जो वीडियो है वो है गैस चूल्हा, जिसकी के लो काफ़ी कम हो चुकी है। इसको आज हम रिपेयर करेंगे और साथ में इसकी सर्विस भी होगी। यह काम आप खुद या कोई घर की महिलाएं भी कर सकते हैं, क्योंकि यह कोई ज़्यादा भारी भरकम काम नहीं है। तो आप वीडियो देखते रहना, आपको मैं काफ़ी कुछ इसमें बताने वाला हूँ। जैसा कि आप देख रहे हो कि अभी जो स्विच है हाई पर है, लेकिन लो इसकी काफ़ी कम है। इसमें कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं आती। कोई भी इसमें जो हम कह दें कि नया सामान डालना है, कोई इसमें नया सामान हमने नहीं लगाना। यही चूल्हा है, ये सर्विस करने के बाद पूरी की पूरी लो आपको मिलेगी। इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम कई बार ऐसा है कि रेगुलेटर में भी आ जाती है, लेकिन आज इस वीडियो में जो हम बता रहे हैं उसमें रेगुलेटर की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो जो प्रॉब्लम है इसके जो वाल्व है, जिसको हम स्विच बोल देंगे, इसमें है। तो इसके लिए हमको इस चूल्हे को खोलना होगा। खोलकर हम आपको बताएंगे एक एक चीज़ कि इसमें क्या क्या है। क्योंकि YouTube पर पहले काफ़ी वीडियो है, वो अपने हिसाब से बनाई हुई है। हम अपने हिसाब से जो भी काम करते हैं आपको बताते हैं और कोशिश करते हैं कि आपको एक एक चीज़ के बारे में पता चल जाए। और चलिए हम इसको अभी खोलते हैं, ओपन करते हैं। सबसे पहले हम गैस सिलेंडर से इसको अलग कर लेते हैं। उसके बाद जो इसके स्टैंड है बर्तन रखने के लिए, वो साइड में रख देंगे। और ये इसके बर्नर है, ये भी हम साइड में रख देते हैं। उसके बाद ये दोनों स्विच है, ये हम उतार देते हैं। कई स्विच तो ऐसे हैं जैसे मैंने वो उतार दिया, आसानी से बाहर निकल गया। लेकिन कई नॉब ऐसे होते हैं जिसको आप पेचकस की मदद से निकाल सकते हो, सीधा नहीं निकाल सकते। तो उसके बाद ये इसकी भट्ठी है, इसके ऊपर बर्नर लगता है, तो यह भी हम निकाल देंगे। क्योंकि इसमें कई बार जब हम खाना पका रहे होते हैं, दूध का उबाल वगैरह इसके ऊपर आ जाता है, तो साथ में ये साफ़ हो जाएगा और दूसरा कि इसकी पूरी सर्विस भी हो जाएगी। उसके बाद ये प्लेट है जो नॉब के नीचे लगी होती है, इसको हम खोल देते हैं। इसके लिए छोटे छोटे दो स्क्रू लगे हैं, ये वाले। ये पेचकस की मदद से आप खोल सकते हो। उसके बाद जब ये दोनों गेट वाल्व के आप खोल दिए स्क्रू, उसके बाद ये वाला पाइप जिसके ऊपर ये वाल्व कसे हुए हैं, ये बाहर आ जाएगा। इसमें जो सबसे मेन प्रॉब्लम आती है इस नोजल में आती है, जो दोनों साइड में लगी हुई है। आपने यहाँ पर एक बात का ख्याल रखना है कि दोनों कभी भी एक साथ मत खोलें। जो वाल्व है दोनों एक साथ कभी भी मत खोलें। क्या कारण है मैं अभी बताऊंगा आपको। सबसे पहले आप एक वाल्व खोलें कोई भी, क्योंकि उसमें अगर आप ये वाल्व दोनों एक साथ खोल दोगे तो क्या होगा कि जो इसके अंदर एक पिस्टन लगा होता है वो हो सकता है चेंज हो जाए। एक नंबर का 2 नंबर में लग जाए, दूसरे का 1 नंबर में लग जाए। तो अगर वो आपका पिस्टन गलत लग गया तो आपका जो ये वाल्व है ये लीक होने लगेगा, जहाँ पर आग लग सकती है, आग पकड़ सकता है गैस लीक होने के कारण। तो आप जब भी यह काम करो एक पर ही करो। तो ये है इसका पिस्टन, जिसको मैं पिस्टन बोल रहा हूँ, क्योंकि यही वो इसका पार्ट है जो कि गैस को आगे सप्लाई भी देता है और कम ज़्यादा भी करता है। मेन पार्ट इसका यही है। और इसके आगे एक नोजल लगी होती है,
वो भी आप साथ में ही खोल लो, क्योंकि जो छोटे वाला बर्नर है उसकी नोजल अलग है, बड़े वाले की अलग नंबर की होती है, वो मैं आपको इस वीडियो में दिखा दूंगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप सिर्फ पहले एक वाल्व पर काम करो, दूसरा साथ में मत खोलो। तो जैसा कि मैंने ये देखें खोल दिया है, इसमें एक स्प्रिंग है, एक स्पैंडल है और ये इसका पिस्टन है, जो कि गैस को कम ज़्यादा, आग है जो उसको कम ज़्यादा करता है। ये इसकी नोजल है, इसको हम साफ़ करते हैं क्योंकि यहाँ पर ही प्रॉब्लम है। ये साफ़ करने से आपका जो गैस का लो है वो पूरा हो जाएगा। मेरे पास अभी जैसे कि WD-40 सेवलॉन है, अगर आपके पास ये स्प्रे नहीं है कोई बात नहीं, आप यही काम पेट्रोल या जो नेल पॉलिश उतारने के लिए रिमूवर होता है उससे कर सकते हो। यह लगाने के बाद जो नोजल है इसमें आप किसी वायर की मदद से कोई बारीक तार लेकर उसको साफ कर सकते हो, जो इसका होल है, क्योंकि वो बंद हो जाता है। और दूसरा होल जो इस पिस्टन का है यह वाला, यह भी बंद हो जाता है। तो इन दोनों होल को आप साफ कर दो। अगर आपके पास ये स्प्रे नहीं है तो आप पेट्रोल और रिमूवर लगा सकते हो, लेकिन इस स्प्रे में एक लुब्रिकेट होता है। ये स्विच लगाने के बाद आपको इसको कोई लुब्रिकेट नहीं करना पड़ेगा। लेकिन आप ये काम अगर पेट्रोल या थिनर रिमूवर से कर रहे हो तो आपको फिर जो मशीन का तेल है, सिलाई मशीन को हम तेल देते हैं, वो आपको तेल यहाँ पर लगाना पड़ेगा। नहीं तो आपकी जो ये स्विच है, वाल्व है, ये जाम हो सकता है। तो यह काम आप कर सकते हो। बाद में साफ करने के बाद आप इसको एक एक बूंद यहाँ पर मशीन के तेल की दे दो। तो हमारा जो एक वाल्व है ये साफ हो चुका है। मान लीजिए अगर आपने गलती से दोनों वाल्व एक साथ खोल लिए तो फिर क्या होगा। जैसा कि मैं ये पेस्टम है मेरे पास, मैं पेस्टम इसमें लगाऊंगा तो ये पूरा इसकी जो सीट है वो पूरी नहीं सही आएगी, या तो ऊपर आ जाएगी या बिल्कुल नीचे चला जाएगा पेस्टम। जैसा कि मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही मैंने इस पर ये पेस्टम लगाया इस स्लीव में, ये देखें काफ़ी नीचे चला गया, तो ये इसका नहीं है। अब ये दूसरे का है, क्योंकि दोनों चेंज हो चुके हैं आपस में, तो इसमें लगाएंगे तो ये ऊपर रह जाएगा, ये देखें। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप जब भी ये सर्विस करें एक एक स्विच की करें। बस इतना ही काम है इसका, और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। कोई हमने इसमें नया सामान नहीं लगाना। इसी गैस चूल्हे को हमने सही करके ओके कर लेना है, बस इसकी जो सर्विस है और कुछ भी नहीं है। अगर फिर भी ज़्यादा आपको प्रॉब्लम लगती है तो यह वाला जो वाल्व है ये आपको तकरीबन 50 रुपये से लेकर 100 रुपये तक मिल जाता है बाज़ार में आसानी से। तो आप इसे नया लेकर कर सकते हो बहुत ही आसानी से। पहली बात कि जो LPG गैस है इसमें इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, तो यह कोई बहुत बड़ी बात नहीं। घर की महिलाएं या कोई आम आदमी भी इसकी सर्विस कर सकता है। अगर आप यह सर्विस बाज़ार में करवाओगे तो फिर आपको पता है कि कम से कम आपसे 100 या 200 रुपया ले लिया जाएगा सिर्फ इतने काम का। जो LPG गैस है इनमें ये प्रॉब्लम काफ़ी कम आती है। जो बायो गैस है उसके जो वाल्व है जो काफ़ी ख़राब हो जाते हैं। आज की हमारी वीडियो इतनी थी। अभी मैं आपको इसको चलाकर दिखा देता हूँ एक बार कि जो पहले लो आपने देखी थी काफ़ी कम थी, लेकिन अब सही होने के बाद ये कितनी लो है आप देख सकते हो। ये लो इसकी बिल्कुल पूरी हो चुकी है, जो कि पहले काफ़ी कम थी। तो इस तरह से आप भी अपने घर में इस गैस चूल्हे की सर्विस कर सकते हो। जो मेरी वीडियो थी आज की इतनी ही थी। आगे आने वाली वीडियो इस तरह की होगी जानकारी वाली, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू।